हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका आज के हमारे इस एपिसोड में। आज के हमारे इस एपिसोड में हम आपके साथ एक रहस्यमय ट्रेन की जो अपने समय के अद्भुत तरीके से गायब हो गई थी। दोस्तों, इंसानों और घर के अंदर किसी प्रेत आत्मा का घुस जाना या उन पर किसी दुष्ट आत्मा का प्रकोप की बात तो आपने कई बार सुनी होगी और देखी भी होगी। और ऐसी घटनाओं को जानकर शरीर में एक अजीब सा डर दौड़ने लगता है। लेकिन क्या हो कि एक पूरी की पूरी ट्रेन घोस्ट या प्रेत में तब्दील हो जाए। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। एक ऐसी ट्रेन जो निर्जीव होने के बावजूद जीवित है और लोग इससे ठीक उसी तरह डरते हैं जैसे मानो कोई भूत देख लिया हो। इस ट्रेन को घोस्ट ट्रेन भी कहा जाता है। तो अब मैं आपको इस अनसॉल्व्ड माइस्ट्री के बारे में पूरी कहानी बताता हूँ। बात है सीन्स 1911 की। रोमन रेलवेज की एक ट्रेन करीब 3 बजे रोमन स्टेशन से रवाना हुई। इस ट्रेन में लगभग 106 लोग सवार थे जो आसपास की प्रसिद्ध जगह देखने निकले थे। इस यात्रा के दौरान ट्रेन को बीच में 1 किलोमीटर लंबा टनल को पार करना था जो कि एक विशाल पहाड़ के बीच में से निकलता था। इस ट्रेन में बैठे लोग नहीं जानते थे कि आगे उनके साथ क्या होने वाला है। जैसे ही ट्रेन टनल के पास पहुंची, वहां पर कुछ अजीब सा वातावरण बन गया था। सब कुछ शांत हो गया। यहाँ देखकर 2 यात्री ट्रेन से कूद गए। जैसे ही ट्रेन टनल के अंदर गई, एकदम से गायब हो गई, जैसे मानो किसी ने जादू कर दिया हो। इस घटना के बाद इस ट्रेन को किसी ने नहीं देखा। ट्रेन से कूदे 2 आदमी से जब उनके घबराने का कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि जब ट्रेन टनल में जाने वाली थी तब यहाँ पर अचानक से पूरा वातावरण बदल गया और ट्रेन के आगे सफेद धुआं सा आ गया। यहाँ देखकर हमने ट्रेन से छलांग लगा दी। जब वहाँ के लोगों ने इस घटना की खोज की तो उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिला। इसके बाद वहाँ के लोगों ने डर के मारे उस टनल को बंद कर दिया। लेकिन इस रहस्यमय घटना का अंत ही नहीं हुआ। इस घटना के बाद इसे बेस्ट हिस्टोरिकल माइस्ट्री ट्रेन कहा जाने लगा। तो बस आज के हमारे इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। अगर आपको आज का हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो जितना हो सके उतना लोगों में शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।